गाइस गाइस अब सर्दियाँ आ चुकी हैं तो सबको खांसी और नज़ला बहुत हो रहा है, तो इसलिए मैं आपके लिए लाई हूँ एक छोटी सी टिप। इसका बनाने का तरीका लें आप अदरक, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और ज़रा सी मुलैठी और शहद, इन सब चीज़ों को मिक्स कर दें। गाइस ये मैंने अब रेडी कर चुका। चलो मैं खा के ये देखें। अब चलो मैं आपके खा के दिखाती हूँ। गाइस बहुत यम्मी। आप अपने बच्चे को खिलाएं, फिर बताएं। अल्लाह हाफ़िज़।